नमबर तीन, कोलो रेडो नदी ये नदी कोलो रेडो के पठार से निकल कर मेकसिको से प्रवाहित होती हुई केरलीफोनिया की खाडी में जाकर विलिन हो जाती है कोलो रेडो नदी विश्व का सबसे लंबा नद कंदरा यानी ग्रैंड कैनियन एरिजोना नेवादा सीमा पर बनाती है जो 320 किलो मीटर लंबा तथा 1.5 किलो मीटर गहरा है कोलो रेडो पठार को वासाच परवत ग्रेट बेसिन के पठार से प्रिथक करता है ग्रेट बेसिन का पठार लगभग 1.5 से पौने 2 किलो मीटर उंचा तथा वासाच परवत करीब 4.5 किलो मीटर उंचा है इनके मध्य अर्थात ग्रेट बेसिन के दक्षिन का भाग 150 से 190 मीटर नीचा है इसे मृत्यु घाटी यानी डेथ वैली कहते है ग्रेट बेसिन पर ही ग्रेट सॉल्ट लेक करीब 5000 वर्ग किलो मीटर क्षित्र फल पर फैली हुई है जिससे प्रतिवर्ष परीब 4 करोड़ टन नमक तथा 3 करोड़ टन सोडियम सलफेट प्राप्त किया जाता है 221.4 मीटर उचा हूबर बांध इसी नदी पर युएसे में बनता है इस बांध के कारण ही कोलोरेडो नदी पर मीड नामक कृतिम जील बनी है इसी पठार के उत्री पूर्वी भाग पर यलो स्टोन नेशनल पार्क इस्थित है जो संयुक्त राज अमेरिका का ही नहीं अपितु विश्व का सबसे बड़ा राश्टी उद्यान है ये उद्यान गीजर्स के लिए प्रसिद है ओल्ड फेत्फुल नामक गीजर इसी उद्यान में बनता है इसी उद्यान के गीजर्स के जल से ही यलो स्टोन नदी उद्गमित होती है